अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 125 की चेन का बहुत ज़्यादा दोस्त जो बोलते हैं कि बाइक का चेन आवाज़ नहीं छोड़ता। काफ़ी सारे दोस्त मुझे कमेंट्स भी करते हैं कि ज़ुबैर भाई हमारी बाइक की चेन की आवाज़ नहीं ख़त्म होती। तो आज जो दोस्तों चेन के ऊपर वीडियो में लेके आऊँ, इंशाल्लाह ये आपको एक ट्यूब का टुकड़े की ज़रूरत पड़ेगी जो मेरे पास है। आप ये अमल घर में खुद भी कर सकते हैं, बशर्त ये है कि आपने वीडियो पूरी देखनी। इंशाल्लाह आपको एक एक चीज़ बताऊंगा और बिल्कुल 5 से 7 मिनट में आप अपनी बाइक का जो है चेन के आवाज़ को हमेशा के लिए बंद कर सकते हैं। अब मैं आपको थोड़ा डिटेल में बताता हूँ दोस्तों। ये देखें, ये है इस बाइक का चिमटा। जो जब हमारी चेन ढीली हो जाती तो जंप के अंदर ये चिमटे के ऊपर चेन लगती, जैसा कि मिसाल के तौर पे ये देखें, ये अब आवाज़ पैदा करी, देख रहे। यही वजह होती है कि हमारी बाइक चैन आवाज़ ख़त्म नहीं करती। हम टायर्ड भी कराते हैं फिर भी चैन की आवाज़ ख़त्म नहीं होती। तो करना ये है कि इस तरह का ट्यूब का टुकड़ा लेके उसको यानी कि समझ ले भी 1.5 इंची हमने जो है उसका चौड़ाई रखनी और लंबाई भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। ये जो है हमने काट लेना इस तरीके से। और अब जो है दोस्तों हमने करना ये है कि इसको इस तरह पकड़ के, ये देखे गौर से, इसको पकड़ के एक कट हमने यहाँ पे लगा लेना, ये देखें। और इसको जो है हम इस जगह बिठाएंगे, ये देखें। कट लगाने के बाद ये देखें हमने एक इसके साथ बिठा देना और दूसरा जो है खींच के हमने जो है इस तरफ भी कट लगाना है, ये देखें। कोशिश करनी वीडियो को स्किप नहीं करना, क्योंकि दोस्तों जिस मकसद के लिए आप देख रहे हैं आपका मकसद भी पूरा हो, मेरा भी मकसद पूरा हो, जिस वजह से मैं आपको बता रहा हूँ। तो ये देखें, ये फाइनली जो है ये अब लग चुकी है। अब जो होगा क्या कि हमारी बाइक की चेन जब भी यानी कि जब में जाएगी तो रबड़ की वजह से आवाज़ पैदा नहीं करेगी। तो दोस्तों वीडियो को ज़रूर शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, आईडी पे पहली बार आए ज़रूर फॉलो करें। शुक्रिया।